Hello students, welcome to my class. Today I will teach you poem Rain in Summer in lesson 11. Children, do you like rain? Yes, we all like rain because it comes after the heat and dust of the summer. So in this poem, poet uh, tells that how he loves the rain. So let's begin the poem. How beautiful is the rain after the dust and heat in the broad and fiery street. The poet says that rain is so beautiful because it comes after the dust and heat in the broad and fiery street. जो जलती हुई सड़कें हैं गर्मी के कारण, जो सड़कें जल रही हैं, डस्ट है, हीट है, उसके बाद रेन आती है जो कि बहुत खूबसूरत होती है. इन द नैरो लेन हाउ ब्यूटिफुल इज द रेन, हाउ इट क्लैटर्स अलोंग द रूफ like the tramp of hooves. Poet says that the rain in the narrow lane मतलब छोटी छोटी गलियाँ, उनमें जब रेन वाटर आता है तो बहुत ही अच्छा दिखाई देता है वो. हाउ इट क्लैटर्स अलोंग द रूफ लाइक अ ट्रैम्प ऑफ हूफ. छत पर जो रेन वाटर है उसका साउंड, उसका खड़ खड़ का साउंड ऐसे आता है लाइक अ ट्रैम्प ऑफ हूफ, जैसे कि कोई जो जानवर होते हैं उनके पैरों का जो साउंड होता है, जैसे हॉर्स वगैरह रोड पर होते हैं उनके पैरों से जो साउंड आता है, ऐसे ही साउंड रेन का आता है घर की छत पर यानी कि रूफ पर. हाउ इट गशेस एंड स्टगर्स आउट फ्रॉम द थ्रोट ऑफ ओवरफ्लोइंग स्पाउट. Across the window pane, it pours and pours. How it gushes and struggle out from the throat of overflowing spout. जो स्पाउट मतलब एक स्पाउट एक पाइप होता है. तो नैरो पाइप में जब रेन ओवरफ्लोइंग होने लगती है, रेन वाटर की तेज़ बारिश होती है, तो इसमें से निकलने के लिए रेन वाटर को बहुत ही स्ट्रगल करना होता है. It gushes and struggles out from the throat of overflowing spout. स्पाउट का जो थ्रोट है यानी कि पाइप है, उसमें से रेन वाटर को निकलने के लिए बहुत स्ट्रगल करना होता है. क्रॉस द विंडो पेन इट पोर्स एंड पोर्स. और बार बार इसका पानी उसमें बार बार पोर होता जाता है. एंड स्विफ्ट एंड वाइड विद अ मडी टाइड लाइक अ रिवर डाउन द गटर रोर्स अ रेन द वेलकम रेन्स. जो बहुत रेन वाटर बहुत ही स्विफ्ट और बहुत ही वाइड, बहुत वाइड और स्विफ्टली फ्लो होता है विद अ मडी टाइड, अपने साथ में कीचड़ मिट्टी बहाता हुआ. लाइक अ रिवर डाउन द गटर्स, जैसे कि एक कोई नदी गिर रही हो, वो इस तरीके से रोर होता है, उसकी आवाज़ आती है जैसे कि कोई रिवर हो. द रेन द वेलकम रेन, क्योंकि रेन को सभी वेलकम करते हैं क्योंकि रेन बहुत ही अच्छी लगती है आफ्टर द समर. सो चिल्ड्रन, दिस इज़ द पोएम. इट इज़ रिटन बाय H.W. लॉन्गफेलो. लॉन्गफेलो की लिखी हुई ये पोएम है जो कि रेन का बहुत ही अच्छा सीन प्रेजेंट करती है. आई जस्ट होप यू हैव अंडरस्टूड द पोएम. Now I will give you the summary of the poem. This poem, Rain in Summer, is written by H.W. Longfellow, which presents a beautiful scene of rainfall. H.W. Longfellow की लिखी हुई ये पोएम है जो कि रेनफॉल का एक अच्छा सुंदर सीन प्रेजेंट करती है. The fiery streets and lanes look beautiful after the rain. The rain gives a sharp sound when it falls on the roof of the houses. जो फायरी स्ट्रीट्स है, आग की तरह जलती हुई तपती हुई जो सड़कें और गलियां हैं, दे लुक वेरी ब्यूटिफुल आफ्टर द रेन.
एंड द रेन गिव्स अ शार्प साउंड, बहुत ही अच्छा, बहुत ही तेज साउंड रेन देता है जब ये घर की छत पर गिरता है रेन वाटर। द रेन वाटर रोर्स लाइक अ रेजिंग रिवर एंड फॉल्स डाउन इन द गटर। कैसा साउंड आता है इसका? ऐसे रोर करता है जी जैसे कि कोई नदी बहती हुई चली आ रही है और जाकर ये गटर में मिलता है। द रेन इज़ ऑलवेज वेलकम्ड, रेन हमेशा ही वेलकम की जाती है, रेन को हमेशा ही सब वेलकम करते हैं। सो चिल्ड्रन, this is all. This is your poem. I hope you have enjoyed the poem. Now write down your question answer that have already been sent through the PDF. Write them in your notebooks. Learn them. Have a nice day. Bye.